अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल इजी कुकिंग विद जुवेरिया नाहिल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं कि अल्लाह के करम से ठीक होंगे। मेरी आज की रेसिपी है कहवा, सर्दियों के लिए स्पेशल सा कहवा। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले वो लोग जो मेरे चैनल पे नए हैं काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बराबर में बने हुए बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए। उससे मेरे आने वाले हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। चलिए आएँ अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज मैं अपने किचन में बना रही हूँ स्पेशल कहवा सर्दियों के लिए, क्योंकि सर्दियों की आमद है और हर शख्स ही चाहे बच्चे हों या बूढ़े हों नज़ला ज़ुकाम जैसी बीमारी में मुब्तला हैं। तो इस कहवे की मदद से आप इन तमाम बीमारियों से महफूज रहेंगे इंशाल्लाह। तो चलाएं अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लेंगे हम लहसुन के 4 जवे लेंगे। लहसुन जो है खून को पतला करता है और एंटीबैक्टीरियल है, इसके बहुत से फ़ायदे हैं। अदरक लेंगे 1 इंच का टुकड़ा, जो कि मैंने छोटा छोटा काट लिया है। अदरक जो है मैदे के जितने भी अमराज हैं उनको ख़त्म करता है और सांस के निज़ाम को बेहतर बनाता है, चेस्ट इन्फेक्शन से बचाता है। सौंफ लेंगे 1 चाय का चम्मच। सौंफ भी सांस लेने में आसानी करता है और बहुत से मालिक में इसे ग्रीन टी के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। सादे पानी में अगर सिर्फ सौंफ डालकर भाप ली जाए उससे बंद नाक खुलता है और गले को भी आराम मिलता है। हल्दी लेंगे, हल्दी जैसे कि हर खाने में इस्तेमाल की जाती है। चोट वगैरह लगने पर हल्दी को दूध में मिलाकर पिया जाता है। 1/4 टीस्पून लेंगे ये। ग्रीन टी लेंगे 1 टेबलस्पून। लेमन लेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आप लेना चाहें। दालचीनी लेंगे 3 से 4 अदद इसके पीस। सब्ज़ इलायची लेंगे 2 अदद। पानी लेंगे 3 कप। शहद लेंगे अपने टेस्ट के मुताबिक। आप इसमें चीनी यूज़ नहीं कर सकते, शहद का इस्तेमाल करें। एक पैन लिया मैंने, इसमें 3 कप पानी ऐड करूँगी। पानी को थोड़ा सा हल्का गर्म होने देंगे। पानी हमारा बॉयल हो चुका है, मैं इसमें लहसुन ऐड करूँगी। पीस छोटे कर लेंगे इसके। अदरक 1 इंच का टुकड़ा। सौंफ 1 चम्मच। सब्ज़ चाय 1 चम्मच। हल्दी 1/4 टीस्पून। दालचीनी, सब्ज़ इलायची। इन्हें कवर करके तकरीबन 5 मिनट तक पकाएंगे। कहवे को पकते हुए तकरीबन 5 मिनट गुजर चुके हैं और कहवा हमारा तैयार है। फ्लेम को मैं ऑफ करूँगी। कहवे को छान लेंगे। कहवा हमारा रेडी है। मैंने 2 कप कहवा बना है हमारा। 3 कप मैंने पानी लिया था। ये देखें काफ़ी सारा कहवा हमारी जगह खुश्क हो चुका है। कहवा हमारा रेडी है। रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बराबर में बने हुए बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, उससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। दोबारा हाजिर होंगे किसी अच्छी और मुनफरद सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।